हेलो एवरीवन, गाइड टू एजुकेशन चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है पर्यावरण अध्ययन का इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के साथ मेला तथा भारत के प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान तथा पक्षी विहार व उनके स्थान। आज हम अपने इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के साथ इस टॉपिक को कवर करेंगे। तो आइए करते हैं हम हमारे आज के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। तो आइए जानते हैं अब हमारे उन क्वेश्चंस का आंसर जो कि हमने आपको अपनी लास्ट वीडियो में दिए थे, जिनका आंसर हमें आपको आज बताना था। क्वेश्चन नंबर 1 था, हाल ही में ब्रेस्टोम प्रजाति की मकड़ी की खोज भारत के किस राज्य में की गई है? तो जो इसका ऑप्शन नंबर बी था केरल, ये हमारा राइट आंसर होगा कि केरल में ही इस प्रजाति की खोज की गई है। और क्वेश्चन नंबर 2 जो था, डुरंड कप 2019 का खिताब निम्न में से किस टीम ने जीता है? तो जो इसका ऑप्शन नंबर ए था गोकुलम केरल एफसी, ये हमारा राइट आंसर होगा कि इस टीम ने ये खिताब जीता है 2019 में। और जो हमारा क्वेश्चन नंबर 3 था, 26 अगस्त 2019 को किसकी 109वीं जयंती मनाई गई है? कौन सी 109वीं जयंती मनाई गई है? तो जो इसका ऑप्शन नंबर बी था मदर टेरेसा, ये इसका राइट आंसर होगा कि मदर टेरेसा की 26 अगस्त 2019 को 109वीं जयंती मनाई गई है। क्वेश्चन नंबर 1, महाकुंभ कहाँ का प्रसिद्ध मेला है? ऑप्शन नंबर ए प्रयागराज, ऑप्शन नंबर बी हरिद्वार, ऑप्शन नंबर सी उज्जैन एवं नासिक और ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। तो जो ऑप्शन नंबर डी है उपयुक्त सभी, यही हमारा राइट आंसर होगा कि प्रयागराज, जिसको हम पहले इलाहाबाद के नाम से जानते थे, उत्तर प्रदेश में, हरिद्वार उत्तराखंड में, उज्जैन मध्य प्रदेश में और नासिक महाराष्ट्र में, इन सभी जगहों का ये प्रसिद्ध मेला है और इसका आयोजन प्रत्येक 12वें वर्ष में होता है। यानी कि हर 12 वर्ष के बाद इसका आयोजन किया जाता है, किसका? महाकुंभ का। क्वेश्चन नंबर 2, उत्तर प्रदेश पर्यटन विभाग द्वारा आयोजित गंगा महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? ऑप्शन नंबर ए लखनऊ, ऑप्शन नंबर बी वाराणसी, ऑप्शन नंबर सी आगरा और ऑप्शन नंबर डी गोरखपुर। तो जो हमारा ऑप्शन नंबर बी है वाराणसी, हमारा इसका राइट आंसर होगा कि गंगा महोत्सव का आयोजन वाराणसी में गंगा के तट पर होता है, गंगा के किनारे होता है। और जो गंगा महोत्सव के अवसर पर पवित्र गंगा पर जो सांस्कृतिक और गायन कार्यक्रम होते हैं वो भी अपने आप में एक अलग अनुभव रखते हैं। ऐसे ही हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 3, उत्तर प्रदेश पर्यटन विभाग द्वारा कजरी महोत्सव का आयोजन कहाँ किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए मिर्जापुर, ऑप्शन नंबर बी आगरा, ऑप्शन नंबर सी गाजियाबाद और ऑप्शन नंबर डी वाराणसी। तो आप इसका राइट आंसर बताएं। तो जो हमारा ऑप्शन नंबर ए है मिर्जापुर, ये हमारा राइट आंसर होगा कि उत्तर प्रदेश पर्यटन विभाग द्वारा कजरी महोत्सव का आयोजन मिर्जापुर में किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 4, दादरी मेला कहाँ का प्रसिद्ध मेला है? ऑप्शन ए राजस्थान, ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश, ऑप्शन नंबर सी केरला और ऑप्शन नंबर डी तेलंगाना। तो जो हमारा ऑप्शन नंबर बी है उत्तर प्रदेश, ये हमारा राइट आंसर होगा कि बलिया जिले में, यानी कि उत्तर प्रदेश में एक जिला है बलिया, वहां पर महर्षि भृगु के शिष्य दरदर मुनि के नाम पर दादरी मेला का आयोजन होता है। गंगा किनारे लगने वाला ये मेला हर वर्ष कार्तिक पूर्णिमा से आरंभ होता है। क्वेश्चन नंबर 5, देवा शरीफ का मेला कहाँ का प्रसिद्ध मेला है? ऑप्शन नंबर ए हरिद्वार, ऑप्शन नंबर बी बाराबंकी, ऑप्शन नंबर सी नासिक और ऑप्शन नंबर डी मुंबई। तो जो हमारा ऑप्शन नंबर बी है बाराबंकी, इसका हमारा राइट आंसर होगा कि देवा शरीफ का जो मेला लगता है वो बाराबंकी का प्रसिद्ध मेला है। और इसी तरीके से हमारे 3 मेले और हैं जो कि प्रसिद्ध हैं। सोनपुर मेला कहाँ लगता है? ये बिहार का मेला है। पुष्कर मेला ये राजस्थान का प्रसिद्ध मेला है। और एक नौचंदी का मेला, ये कहाँ का प्रसिद्ध मेला है? मेरठ का। तो आप इनको भी याद करें, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारा। आइए देखते हैं अब हमारे राष्ट्रीय अभ्यारण्य और राष्ट्रीय उद्यान से जुड़े हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 6, गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन नंबर ए उत्तर प्रदेश, ऑप्शन नंबर बी गुजरात, ऑप्शन नंबर सी असम और ऑप्शन नंबर डी मणिपुर। तो जो हमारा ऑप्शन नंबर बी है गुजरात, ये हमारा राइट आंसर होगा कि गिर राष्ट्रीय उद्यान गुजरात में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 7, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है?
ऑप्शन नंबर ए उत्तर प्रदेश, ऑप्शन नंबर बी राजस्थान, ऑप्शन नंबर सी हिमाचल प्रदेश और ऑप्शन नंबर डी गोवा। तो जो ऑप्शन नंबर ए है उत्तर प्रदेश, इसका राइट आंसर होगा कि दुधवा राष्ट्रीय उद्यान जो है उत्तर प्रदेश में स्थित है और ये लखीमपुर खीरी के पास स्थित है। क्वेश्चन नंबर 8, निम्नलिखित राष्ट्रीय अभ्यारण्य तथा स्थान में कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है, यानी कि कौन सा एक पेयर है जो कि रॉन्ग है। ऑप्शन नंबर ए चंद्रप्रभा अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश, ऑप्शन नंबर बी बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान अभ्यारण्य कर्नाटक, ऑप्शन नंबर सी कैबुललाम जाओ राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान और ऑप्शन नंबर डी भगवान महावीर उद्यान गोवा। तो जो हमारा ऑप्शन नंबर सी है कैबुललाम जाओ राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान, ये हमारा रॉन्ग आंसर होगा कि कैबुललाम जाओ राष्ट्रीय उद्यान जो है मणिपुर में स्थित है और ये उद्यान पानी में तैरता हुआ है, यानी कि एक ये ऐसा ही उद्यान है कि जो कि पानी में तैरता हुआ है। और बाकी जो हमारा ऑप्शन नंबर ए था चंद्रप्रभा अभ्यारण्य, ये उत्तर प्रदेश में ही है। ऑप्शन नंबर बी था बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, ये कर्नाटक में है और ऑप्शन नंबर डी जो था भगवान महावीर उद्यान, ये गोवा में है। क्वेश्चन नंबर 9 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, जहां डॉल्फिन का संरक्षण हो रहा है निम्नलिखित में वो कौन सा अभ्यारण्य है। ऑप्शन नंबर ए चिल्का अभ्यारण्य, ऑप्शन नंबर बी चंद्रप्रभा अभ्यारण्य, ऑप्शन नंबर सी पेरियार अभ्यारण्य और ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो आप इसका राइट आंसर बताएं। तो जो हमारा ऑप्शन नंबर ए है चिल्का अभ्यारण्य, इसका राइट आंसर है कि चिल्का अभ्यारण्य उड़ीसा में चिल्का झील के नाम से प्रसिद्ध है और जहां पर डॉल्फिन का संरक्षण भी किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 10, सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है। ऑप्शन नंबर ए पश्चिम बंगाल, ऑप्शन नंबर बी उत्तर प्रदेश, ऑप्शन नंबर सी राजस्थान और ऑप्शन नंबर डी हिमाचल प्रदेश। तो जो ऑप्शन नंबर ए है पश्चिम बंगाल, ये राइट आंसर होगा कि सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान जो है पश्चिम बंगाल में स्थित है और ये वहां का प्रसिद्ध राष्ट्रीय उद्यान है। आइए देखते हैं अब हमारा क्वेश्चन नंबर 11, घाना पक्षी विहार, रणथंबोर अभ्यारण्य और कुंभलगढ़ अभ्यारण्य ये तीनों कहां पर स्थित हैं। ऑप्शन नंबर ए कर्नाटक, ऑप्शन नंबर बी राजस्थान, ऑप्शन नंबर सी बंगाल और ऑप्शन नंबर डी मिजोरम। तो जो हमारा ऑप्शन नंबर बी है राजस्थान, ये इसका राइट आंसर होगा कि ये तीनों जो है वो राजस्थान में ही स्थित हैं। क्वेश्चन नंबर 12, नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान तथा जिम कॉर्बेट पार्क कहाँ स्थित है। ऑप्शन नंबर ए मध्य प्रदेश, ऑप्शन नंबर बी राजस्थान, ऑप्शन नंबर सी उत्तराखंड और ऑप्शन नंबर डी उड़ीसा। तो जो हमारा ऑप्शन नंबर सी है उत्तराखंड, ये हमारा राइट आंसर होगा कि नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान तथा जिम कॉर्बेट पार्क जो है उत्तराखंड में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 13, भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार कहाँ स्थित है। ऑप्शन नंबर ए प्रतापगढ़, ऑप्शन नंबर बी लखनऊ, ऑप्शन नंबर सी वाराणसी और ऑप्शन नंबर डी आगरा। तो जो हमारा ऑप्शन नंबर ए है प्रतापगढ़, ये हमारा राइट आंसर होगा कि भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार जो है वो प्रतापगढ़ में स्थित है। और ये हमारे छोटे छोटे क्वेश्चन है पर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इनको ध्यान से देखो और ध्यान से हमारी वीडियो को लास्ट तक देखें। क्वेश्चन नंबर 14, निम्न में से आगरा में स्थित पक्षी विहार कौन सा है, कहां पर स्थित आगरा में। ऑप्शन नंबर ए ओखला पक्षी विहार, ऑप्शन नंबर बी सुर सरोवर पक्षी विहार, ऑप्शन नंबर सी नवाबगंज पक्षी विहार और ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। जो हमारा ऑप्शन नंबर बी है सुर सरोवर पक्षी विहार, ये हमारा राइट आंसर होगा कि ये आगरा में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 15, पार्वती अर्गा पक्षी विहार कहाँ स्थित है। ऑप्शन नंबर ए गोंडा, ऑप्शन नंबर बी बलिया, ऑप्शन नंबर सी मथुरा और ऑप्शन नंबर डी कानपुर। तो जो हमारा ऑप्शन नंबर ए है वो हमारा राइट आंसर होगा कि पार्वती अर्गा पक्षी विहार गोंडा में स्थित है।
क्वेश्चन नंबर 16, लाग बहाशी पक्षी विहार किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन नंबर ए मणिपुर, ऑप्शन नंबर बी तेलंगाना, ऑप्शन नंबर सी उत्तर प्रदेश और ऑप्शन नंबर डी केरला। तो जो हमारा ऑप्शन नंबर सी है उत्तर प्रदेश, ये हमारा राइट आंसर होगा कि लाग बहाशी पक्षी विहार जो है उत्तर प्रदेश के कन्नौज जिले में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 17, टॉप स्लिप के नाम से किस राष्ट्रीय उद्यान को जाना जाता है? ऑप्शन नंबर ए इंदिरा गांधी वन्यजीव अभ्यारण्य राष्ट्रीय उद्यान, ऑप्शन नंबर बी चंद्रप्रभा अभ्यारण्य, ऑप्शन नंबर सी चिल्का अभ्यारण्य और ऑप्शन नंबर डी भगवान महावीर उद्यान। तो जो हमारा ऑप्शन नंबर ए है इंदिरा गांधी वन्यजीव अभ्यारण्य राष्ट्रीय उद्यान, ये हमारा राइट आंसर होगा कि टॉप स्लिप के नाम से इस वन्यजीव अभ्यारण्य को जाना जाता है। तो आइए देखते हैं आज के हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करंट अफेयर से रिलेटेड, जिनका आंसर हम आपको नेक्स्ट वीडियो में देंगे। और अगर आप उनका आंसर जानते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। तो जो हमारा पहला क्वेश्चन है, इस वर्ष किसे वीर चक्र से सम्मानित किया जाएगा? ऑप्शन नंबर ए विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान, ऑप्शन नंबर बी विंग कमांडर JS वर्मा, ऑप्शन नंबर सी विंग कमांडर सौरभ वर्मा और ऑप्शन नंबर डी कैप्टन सुरेश तिवारी। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ई गवर्नेंस पर 22वां राष्ट्रीय सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया जा रहा है? ऑप्शन नंबर ए नई दिल्ली, ऑप्शन नंबर बी लखनऊ, ऑप्शन नंबर सी कोलकाता और ऑप्शन नंबर डी शिलोंग। और इसी बार नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 3, विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा हाल ही में किस देश को खसरा मुक्त देश घोषित किया गया है? ऑप्शन नंबर ए है नेपाल, ऑप्शन नंबर बी श्रीलंका, ऑप्शन नंबर सी कनाडा और ऑप्शन नंबर डी भारत। और उसका नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 4 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, भारत के किस राज्य के स्वास्थ्य विभाग को तंबाकू नियंत्रण के लिए पुरस्कृत किया गया था विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा? ऑप्शन नंबर ए है राजस्थान, ऑप्शन नंबर ई छत्तीसगढ़ और ऑप्शन नंबर सी पश्चिम बंगाल और ऑप्शन नंबर डी उत्तर प्रदेश। तो मिलते हैं अब हमारी नेक्स्ट वीडियो में ढेर सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। तो आप हमारी वीडियोस को देखना ना भूलें और इस वीडियो को अंत तक देखा करें, ताकि जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप उनको सभी को अच्छे से देख पाएं और अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करें जो कि यूपी टेट सी टेट की तैयारी कर रहे हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।